प्यारी गोल्डन रिट्रीवर पप्पी की कहानी है जो अपने काम में व्यस्त रहती है। पप्पी अपने मालिक की मदद करके एक अखबार लाने में बहुत खुश होती है। बच्चों के साथ खेलते समय पप्पी बहुत उत्साहित होती है और खुशी से भौंकती है। पप्पी अपने मालिक की सहायता करने के लिए तैयार है और इसे एक सेवा वेस्ट पहनाया गया है। पप्पी अपने मालिक के साथ पड़ोस में चलते समय छोटे बैकपैक में कुत्ते के ट्रीट्स लेकर चलती है। पप्पी एक स्थानीय कुत्ता शो में भाग लेते समय बहुत उत्साहित होती है और यह अपने पुरस्कार के लिए तैयार है।